today I'm going to pick up something that I have ordered online. In this video आपको पता चलेगा how you can travel on bus in Sydney. So let's go. As usual जिस तरह मैं हर वीडियो में कहती हूँ let's go, इस वीडियो में भी हम कहीं जा रहे हैं because हर वीडियो में मैं कहीं ना कहीं जा ही रही होती हूँ. So I have to wait for about 2 minutes more. I think 2 minutes बाद बस आ जाएगी. So I am here in the bus. पता नहीं अब आगे मुझे बस पे जाना है या ट्रेन पे. I am not sure. अभी आगे जाके देखना पड़ेगा. बहुत गर्मी है आज, बहुत ज़्यादा. और मैं एक स्वेटर पहनकर आ गई. बहुत बड़ी पागल हूँ. मैंने स्वेटर पता नहीं क्यों पहन लिया है. तो अगर आप लोगों को बस देगा बस लुक्स लाइक ये इधर आप टैप करते हो अपना क्रेडिट कार्ड. काफ़ी सीट्स हैं एंड तक. और ये एक लाल बालों वाली चुड़ैल भी है. सो आई एम एट द स्टेशन और मुझे आगे से बस नहीं मिली तो मुझे अब ट्रेन पे ही जाना. यहाँ ट्रेन आती है. कुछ इस तरह से ये बोर्ड्स होते हैं यहाँ पर, यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपने कहाँ जाना है. And I think the train is here. So I am in the train. वो मैं जा रही हूँ फेयरफील्ड और ये जो है ट्रेन से बाहर का नज़ारे हैं. अब वो हर स्टॉप पे ट्रेन रुकेगी और वो अनाउंस भी करते हैं कि अब यहाँ पे ट्रेन रुक रही है और ये स्टॉप है इस तरह से. और जो है ये बस से जल्दी पहुँचा देती है, काफ़ी जल्दी. जो बस है वो आपको बहुत टाइम ले लेती है, इसलिए मैंने सोचा है कि मैं ट्रेन पे चली जाऊँ इंस्टेड ऑफ गोइंग ऑन द बस. अभी स्टेशन है वॉरविक फार्म और फिर आगे स्टेशन के बाद मुझे जाना है फेयरफील्ड. तो अभी वॉरविक फार्म आ चुका है. सो आई एम ऑफ द ट्रेन और बाहर आते साथ ही यहाँ पे बारिश हो रही है इतनी ज़्यादा. और ये बारिश आज ही होनी थी. इसीलिए मैं ट्रेन और बस पे कभी ज़्यादा ट्रैवल नहीं करती क्योंकि ये बहुत प्रॉब्लम है. बारिश हो जाती है, कभी मिस हो जाती है, कभी कुछ. इसलिए मुझे गाड़ी पे ज़्यादा जाना पसंद है. ओह गॉड. शुक्र है कि मेरे पास अम्ब्रेला थी तो मैंने अब ये अम्ब्रेला ले ली है और मैं जा रही हूँ अंडर द शेड. ये यहाँ से मैंने एक ड्रिंक ली है. यहाँ पे ये होती है पर्ल ड्रिंक्स होती हैं एंड सम पॉपिंग पर्ल्स एज वेल. इसमें से आप चूज़ कर सकते हो योर टॉपिंग्स एंड स्टफ. सो एट लास्ट मैं कमिस्ट पे आ ही गई हूँ. बहुत ज़्यादा बारिश थी, बस किसी तरह मैं आ ही गई हूँ. अब ये बारिश में बहुत ज़्यादा उलझन होती है, बहुत ज़्यादा. तो ये यहाँ पे एक मिस्ट वेयर हाउस है. यहाँ से आपको हर चीज़ मिल जाती है. मेडिसिन हो गए और बाकी भी स्किन केयर, परफ्यूम्स. यहाँ पर प्रिस्क्रिप्शंस वाली मेडिसिन होती हैं वो मिलती हैं. और इस तरह से सारे आइल्स में डिफरेंट चीज़ें होती हैं. विटामिन, बेबी मिल्क फार्मूला एंड एवरीथिंग. चलें ट्राई. सो नाउ आई एम बैक इन ट्रेन और हालत बुरी हो गई मेरी बारिश के से बालों की. तो दिस इज़ व्हाट द ट्रेन इज़ इन ऑस्ट्रेलिया. आप किसी भी शहर चले जाओ इसी तरह की ट्रेन्स होती हैं और बहुत सेफ़ होती हैं. बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हो आप रात को भी और अकेले भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. लाइक बहुत सेफ़ होती हैं. डबल डेकर टाइप होती हैं. वो नीचे भी होते हैं एंड ऊपर भी होते हैं, दोनों साइड पे डोर्स. तो आप अकेले ट्रैवल करो, जैसे मर्ज़ी ट्रैवल करो. तो ये बहुत सेफ़ कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती. तो जब आप ट्रेन में बैठे हो ना तो बहुत ख्याल आते हैं डिफरेंट क्योंकि
आई डोंट नो, मुझे ट्रेन में बहुत नींद आती है क्योंकि आई थिंक बहुत स्मूथ है शायद इसलिए। तो बस अब मैं नेक्स्ट स्टॉप पे उतरूँगी एंड देन आई विल गो होम एंड लेट्स। सो आई वाज बैक होम। मुझे अब डिनर के लिए कुछ पम्पकिन सूप रेडी करना है। सो आई एम जस्ट गोना कट दिस पम्पकिन इन स्मॉल लिटिल पीसेस एंड देन इसमें जाती है साथ क्रीम। आई एम यूजिंग दिस वन और मैं साथ इसमें एक कैरेट भी डाल रही हूँ जस्ट टू मेक इट मोर हेल्दी। और दूसरा ये है कि कैरेट से और भी अच्छा फ्लेवर हो जाता है। सो ग्रैब अ पॉट लाइक दिस और उसके बाद आई एम यूजिंग दिस ऑयल। इसमें ये गार्लिक आ गया है और उसके बाद इसमें जो हमने वेजिटेबल्स को इस तरह से किया है ये सब वेजिटेबल्स इसके अंदर डालेंगे। सो लेट्स डू दैट। सो अब इसमें मैंने, आप देख लो कितना है, ऑलमोस्ट 2.5 कप वाटर डाल दिया। अब इसको जो है वो बॉईल होने के लिए रख दिया। अब ये बॉईल होगा एंड देन इसको हम ब्लेंड करेंगे। सो ये ब्लेंड करके कुछ इस तरह से हो गया। अब इसमें हम ऐड करेंगे क्रीम, पुटिंग ब्लैक पेपर, सो ये कुछ गार्लिक ब्रेड मैंने जो है वो, अब मैं इसको करूँगी टोस्ट। इस पर बटर है और थोड़ा सा गार्लिक है, ये बहुत अच्छी लगती है सूप के साथ। तो लेट्स डू दैट। और ये टोस्ट हो गया एंड इट स्मेल्स टू गुड, बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। तो अब हम इसको सर्व कर। सो माय सूप इज़ रेडी विद सम गार्लिक ब्रेड और बहुत ही अच्छा लग रहा है। अभी इसको खा के टेस्ट करते हैं। टू गुड। ये मेरे उस भाई की बर्थडे जिसने ना मंगनी होने की ट्रीट दी है ना इसने वीज़ा आने की ट्रीट दी है और अब ये बर्थडे की भी ट्रीट नहीं देगा लेकिन केक खा लेगा। ये सारी ज़िंदगी इसको सुनना पड़ेगा।